भाई ये लड़की देखो कैसे यार। भैया ये थोड़ी देर के लिए रखो ना, मैं वॉशरूम से आती हूँ। जी मैडम। अभी देखो क्या करता है भाई, ये देखो इसका मिठाई खा लिया। क्या भैया, इस भाई अकेले अकेले मिठाई खा रहे हो? अभी मांग ठीक है, बेचारे की ले तू भी खा। लास्ट में देखना भाई अभी क्या होता है भाई के साथ। भैया वो हाँ ये लीजिए मैडम। थैंक यू। वैसे मैडम हाँ किस खुशी में ले जा रहे हो मिठाई? अरे भैया कोई खुशी उशी नहीं है। एक्चुअली क्या है ना, घर में चूहे बहुत हो गए, इसलिए मैंने इसमें चूहे मारने की दवाई मिलाई है। इसे चूहे खाएंगे और मर जाएंगे। मैडम इसका कोई इलाज नहीं क्या? नहीं इसका कोई इलाज नहीं, सीधी मौत। सामान ऐसे मत खा